तोहफा है दुश्मनों के लिए कि मेरे दुश्मनों मेरी किस्मत से जलना छोड़ दो, मैं घर से दवा नहीं माँ की दुआ लेके निकलता हूँ। क्या बात है। और मेरी किस्मत के लिए और खुशियों के लिए भी दुआ मत करना, मैं तो वो हूँ जो खुशियाँ भी बांट दिया करता हूँ। जो हमें बर्बाद देखना चाहते हैं उनके मुंह काले कौन करेगा। चूल्हा फूकती हुई माँ के आंचल में पले हैं हम हार मान गए तो घर में उजाले कौन करेगा। हमारी तरक्की के रास्ते में जो भी आएगा उसकी जुबान बंद करनी